and not the faster release. So what is going to happen, that when a signal is going through the compressor, it's going to compress your low and low mid first. It's going to leave the highs and high mids because your attack is very slow. So it's leaving the peak portions to go. Hey yo guys, welcome to another vlog. मैंने अभी अभी बस नहा लिया क्योंकि मुझे जाना है अंधेरी अभी for my classes और उसके बाद बहुत कुछ करना है आज. आज का दिन थोड़ा हेक्टिक जाएगा, बट वील हैव फन. स्टे ट्यून्ड. इंस्टीट्यूट पे एक वर्कशॉप है शादाब रहीम से मिलने. सो आई एम रियली एक्साइटेड टू मीट हिम. तो देखते हैं वहाँ पे क्या होता है. चलो गाइस, मैं पहुँच गया इंस्टीट्यूट पे. अब ये बंदा मेरा दोस्त ओके भाई, गाड़ी उड़ा दी भाई, रुक जा भाई, देख ले पहले. व्लॉगिंग के चक्कर में हो गया एक बार मारा दो चीटियों व्लॉगर्स रोड क्रॉस करते हैं. ये बड़ा तगड़ा हेडलाइन लगी. हेडलाइन रहेगी. अब बन लो व्लॉगर. नहीं, अभी हम लोग इसका इंट्रो करवाने वाले हैं. तो ये सक्षम सेमवाल है और ये बहुत तगड़ा प्रोड्यूसर है, बहुत तगड़ा सिंगर भी है. इसका नया रिलीज हुआ है ओरिजिनल. ओके गाइस, एंड चेक आउट दैट सॉन्ग, इज कॉल्ड जायज. ठीक है ये मैंने याद करी है इंग्लिश, तो पैंच की सब जाके सुन लेना भाई. ठीक है तो सब कोई जाके जायज सुनो. और बहुत ही तगड़ा गाना हुआ है. मिक्सिंग किसने किया भाई? यार रोमी भाई ने करा, रोमी इटालिया. अमेजिंग गाय, क्रेजी मिक्स. मतलब मेरे जितना अच्छा, मतलब जो भी मैंने प्रोड्यूस करा था तो वही ना भाई, जो खुद प्रोड्यूस करता है या कंपोज करता है वो मिक्सिंग नहीं करता है. जो भी मैंने करा था उस हिसाब से उसने ही मेड इट साउंड. मतलब समझ रहे हैं ना, वही एक्चुअली काम होता है. एक्चुअली मिक्सिंग इंजीनियर का काम वही होता है, दैट इज द आर्ट. और बाकी सब बढ़िया चल रहा है यार इसका. और आज हम लोग कहाँ पे जाने वाले हैं? अभी हम शादाब रहीम जी आ रहे हैं. तो अमेजिंग मिक्सिंग, क्या बोलते हैं, इंजीनियर, मिक्सिंग इंजीनियर. मतलब शादाब रहीम का इंट्रो करवा दो जरा. तो कौन है वो? चचा है हमारे. चचा है हमारे बॉस है. तो ही हैज वर्क्ड फॉर एमिनेंट बॉलीवुड. ये सब नहीं दिखाएंगे. अच्छा ठीक है. तो ही हैज वर्क्ड फॉर एमिनेंट बॉलीवुड आर्टिस्ट लाइक प्रीतम एंड ऑल, उनके लिए काम किया है. एंड केसरिया और बहुत सारे फेमस जो गाने हैं. तो ही हैज वर्क्ड फॉर ऑल दीज एमिनेंट आर्टिस्ट. और मिलते हैं यार, वर्कशॉप होने वाला है, मजा आएगा. Some kind of pop color in Indian song. So there, when you're working on song, there are multiple layers in terms of spectrum. So hum ek abhi jab hum produce kar rahe gana, ek certain spectrum ban raha hai. Us spectrum ko hum live mix karke usme dub karte hain. We again change the spectrum. You are trying to make a world of the song, correct? Now when you come to mix, in the mix, another spectrum is getting created because all the things which you feel is not right. The people, group of people, they feel that okay, I don't like this, let's work on this, and you carve it, you like, you know, aap usko theek karte ho, change karte ho apne taste ke liye. Theek nahi karte ho because everything is right and everything, there's nothing wrong. There's no wrong. It's all about taste. So usko us process mein ek aur spectrum generate hota hai.
then you have another spectrum layer which is overall spectrum. Like what you are listening is the internal, ki mera vocal aisa process hua hai, mera bass guitar aisa process hua hai, mera kick aisa process hua hai. But ab jab aap gaane ko randomly sunte like not in the studio, so you will not concentrate on kick and bass and all. When song is playing somewhere, you're listening it overall. Overall वो गाना कितना impact कर रहा है. So there are some songs जब वो गाना play होता है, भले उसके अंदर arrangement कुछ भी चल रही हो, but वो सुनने में अच्छा लगता है. Because the overall spectrum is very good. Not the faster release. So what is going to happen that when a signal is going through the compressor, it's going to compress your low and low mid first. It's going to leave the highs and high mids because your attack is very slow. So it's leaving the peak portions to go. So ye sare cheez mastering mein ye sab cheezon ka dhyan dena padta hai. So how you want your track to be pronounced in which way? More bassy, more tight, more bright. यार शादाब भाई का क्लास तो बहुत सही था, सेशन भी बहुत सही था भाई. इतनी सही बाइक है भाई, देख बाइक बाइक किधर है, किधर है, कौन सी बाइक, कौन सी तो जा तो रही है, अबे रही है कौन सी, अबे कुछ भी बोल रहे हैं भाई. भाई हम तो नहीं व्लॉग बनाएंगे, सड़कों पे चलना नहीं आता नहीं वो. बाइक मिस कर दी. अभी अभी अपन कहाँ जा रहे हैं? तो हम जा रहे हैं एंटी सोशल, हमारा एक दोस्त है आईजी, उसका शो है, लोगों से मत टकरा दिया और अपट पड़े हैं हम लोग. क्या बोलते हैं उसका शो है आईजी का, आईजी हमारा भाई है, इज अ रैपर, ही रैप्स इन इंग्लिश, इसलिए हमने भी अंग्रेजी बोली अभी अभी. तो हम वहाँ चल रहे हैं गाइस. भाई बता आगे तू भी तो आया. अरे अभी मुझे नहीं पता है ये आईजी कौन है, बट आई विल डेफिनेटली मीट हिम एंड विल गेट द वाइब ऑफ दैट हिप हॉप सीन. आईजी यार मैंने भी नहीं पूछा उसका नाम क्या होगा, इंस्टाग्राम. नहीं भाई देख मिल लेंगे अपन, तो देखते हैं क्या सीन होता है वहाँ पे. सी यू एट एंटी सोशल. बाय. यार शो ख़त्म हो गया है और अपन जा रहे हैं हमारे दोस्त के यहाँ पे जस्ट टू स्पेंड सम गुड क्वालिटी टाइम एंड हैव अ स्मॉल पार्टी. चलो मिलते हैं वहाँ पे और बहुत मज़ा करेंगे अपन. मैं जस्ट अभी घर पहुंचा और अभी बज रहे हैं रात के 3 बजे और हमने बहुत ज़्यादा मस्ती की. बहुत दिनों बाद मैंने अपने दोस्त लोगों से मिला यहाँ से यहाँ पे और बहुत ही मज़ा आया. अभी मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड, यू कैन सी माय आईज, आई नीड टू स्लीप क्योंकि मैं सुबह 9 बजे से घर से बाहर हूँ और मेरे को भी भयंकर सोना है, ठीक है ना. तो थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज एंड थैंक यू फॉर सपोर्टिंग मी, प्लीज़ कीप सपोर्टिंग एंड यस सब्सक्राइब टू माई चैनल. जैसे बोलना पड़ता है यार ये सब, सब्सक्राइब टू माई चैनल, सपोर्ट करो मेरे ये सब जो बकचोदी कर रहे हैं हम लोग, सपोर्ट करो यार इसको बस. और क्या, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में. बाय.